क्या आपने कभी सोचा है कि वुडपैकर का भेजा फट के बाहर क्यों नहीं आ जाता? क्योंकि वो सिर्फ 1 सेकंड में 20 बार पेड़ में चोंच मार के छेद कर देता है और इतनी तेजी से मारने पर वुडपैकर पर 1400 जी फोर्स लगता है। ये इतना ज्यादा है कि एक इंसान को सिर्फ 100 जी फोर्स लगने पर वो कुछ ही सेकंड में मर सकता है। लेकिन वुडपैकर 1400 जी फोर्स इस वजह से झेल लेता है क्योंकि इसका दिमाग और सर की हड्डी के बीच में एक फोम जैसा मटेरियल होता है जो कि पिलो यानी कि तकिए की जैसा काम करता है और सारी एनर्जी अब्सॉर्ब करके दिमाग के चिथड़े बिखरने से बचा लेता है।